अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि कभी आलस नहीं करना चाहिए और कभी भी आलस करके नहीं बैठना चाहिए। हमेशा नींद कम और काम चला। जैसे कि मुझे ही देख लो, मुझे कभी नींद नहीं आती, इसीलिए पैसे कमाओ, नींद नहीं लेने। वो तो मैं ले लूँगा।